एक बार की बात है, एक आलसी बिल्ली और चालाक चूहा एक ही घर में रहते थे। लड़ने के बजाय वे दोस्त बन गए। चूहा रसोई से चोरी छिपे चीज लाता और आधा बिल्ली को दे देता। बदले में बिल्ली इंसानों के सामने ऐसे दिखाती जैसे वो चूहे को पकड़ रही हो। एक दिन बिल्ली ने जोर से म्याऊ की, भाग जल्दी, नहीं तो राज खुल जाएगा। चूहा बोला, ज्यादा एक्टिंग मत कर, बॉलीवुड स्टार। सबको लगता था कि वे दुश्मन हैं, पर अंदर ही अंदर वे मिलकर मजे से खाना